अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। और आज मैं आपके लिए बर्ड्स फ़ोटोशॉप ओवरले जो कि PNG में लेके आया हूँ। तो इससे पहले हमेशा की तरह जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं डेली बेसिस पे ग्राफिक डिज़ाइनिंग के रिलेटेड वीडियोज़ अपलोड करता रहता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये मैं आ गया फोल्डर में डव जो कि 20s हैं PNG हाई डेफिनेशन में, और बैक पिजन फ्लाइंग बर्ड्स जो 30 हैं और ये भी हाई डेफिनेशन में है और फुल PNG फाइल में आप इजीली जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। पिजन्स ये भी 20 हैं। तो इनका यूज़ कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल के लिए मैंने इस फाइल को इंपोर्ट किया और ओपन, इस तस्वीर को मैंने ले लिया। ये जस्ट आपने ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, या आप अपनी मर्ज़ी से कहीं भी एडजस्ट आपने करना हो तो कर सकते हैं और साइज़ इजीली बढ़ा सकते हैं क्योंकि ये हाई डेफिनेशन में फाइल जो है वो इसका रेजोल्यूशन लो नहीं होगा। ओके, ऐसे हम कोई और बर्ड्स यूज़ करते हैं डव, और इसी को मैं ले लेता हूँ ओपन, और इसको मैं यहाँ पे एडजस्ट करता हूँ। यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप, इसका साइज मैंने किया कम यहाँ। यहाँ भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। और ऐसे ही इस फाइल को मैंने लिया ओपन, ये तो मैं जस्ट दिखाने के लिए आपको एडजस्ट कर रहा हूँ। आप अपने हिसाब से अपने जो आपको इजी लगे या अच्छा लगे आप ऐसे अपनी तस्वीर पे एडजस्ट करते हैं। ये तो तस्वीर इस टाइप की है तो मैं ऐसे ही कर रहा हूँ। साइज और छोटा कर दिया मैंने। ब्राइटनेस, कंट्रास्ट, ऐसे। इसके अलावा हम किसी दूसरी तस्वीर पे इनका एडजस्ट करना देखते हैं। फोटोशॉप ओपन किया मैंने, ओपन फाइल, और इस फाइल को मैंने ओपन कर लिया। तो यहाँ पे मैं फ्लाइंग बर्ड्स ये एडजस्ट कर देता हूँ। ओके, ऐसे। तो ऐसे ही हम इनको भी एडजस्ट कर देते हैं, या इनको।
etc जो भी आपको जैसा अच्छा लगे आप कर सकते हैं। आई होप कीजिए, डाटा आपको अच्छा लगा होगा। कहानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।